आप सभी स्टूडेंट जो WPSC क्लर्कशिप के टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयार हैं वो अब टाइपिंग के लिए एकदम रेडी हो जाइए, क्योंकि अब समय आ गया है आपको अपना टेस्ट को सुधारने के लिए। तो इसके लिए सबसे पहले जो है विभाग ने अपना टेंडर फाइनल कर लिया है और टेस्ट का वो स्टार्ट कर देगा। तो 1 महीना से ज़्यादा का समय नहीं है आपके पास, तो आप लोग रेडी होकर साइट पर आएँ और टेस्ट को दें। साइट पर टेस्ट देने के लिए आपको क्या है कि अपना रजिस्ट्रेशन करना है और साइट पर एक्टिवेशन होगा। एक्टिवेशन करने के बाद आपको ये लॉगिन पेज आएगा, जहां पर कि आप लॉगिन करने के बाद टेस्ट को दे सकते हैं। यहाँ पे पर डे टेस्ट लाइव बोर्ड में सेव करने के लिए ऑप्शन दिया जाता है, जहां से आप टेस्ट को सेव कर सकते हैं। और टेस्ट को सेव करने के बाद आपको यहाँ पे टेस्ट होता है। टेस्ट होने के बाद एक रिजल्ट बनता है, जिसमें आपको बताएगा कि आप 20 वर्ड पर मिनट से ऊपर आए हैं कि नहीं। अगर ऊपर हैं तो आप पास हो जाएंगे, अगर फेल है तो यहाँ पे लिखा देगा मोड ट्राई। इसलिए अभी से ही समय नहीं चूकना है और लाइव टेस्ट में आइए और अपना टेस्ट देकर अपने आप को सुधारिए कि आपको कैसा परफॉर्मेंस आपका है और क्या आपका रिजल्ट हो सकता है। इसलिए इसको चूकना नहीं है और मोस्ट वेलकम ऑन आवर साइट। किसी भी तरह की कोई समस्या हो तो आप निसंकोच हमसे संपर्क कर सकते हैं 9431270441। और हमारा साइट है rkcinema.online, जिस पर आप टेस्ट दे सकते हैं। किसी भी तरह की समस्या होगी आप मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा, ठीक है। WPSC क्लर्कशिप